1.5 लाख के अंदर आने वाली बजाज की 3 ऐसी बाइक जो आजकल के जनरेशन के दिलों पर राज करती है। नंबर 3 पर आती है बजाज पल्सर NS20 फ्यूज। इसका लुक तो इतना ओपी है कि आप सोचो ही मत। और इसका एक शोरूम कीमत शुरू होता है मात्र 98,000 रुपए से। नंबर 2 पर आती है बजाज पल्सर N150। इस बाइक में पावर और परफॉर्मेंस दोनों ही तगड़े देखने को मिलते हैं और इसकी एक शोरूम प्राइस शुरू होती है 1,40,000 रुपए से। और नंबर 1 पर आती है हम सबकी फेवरेट पल्सर NS200 और इसे सबसे पावरफुल बाइक भी कहते हैं। इसका एक शोरूम प्राइस शुरू होता है मात्र 1,47,000 से।